In your text class, we are doing chapter 1.2. From chapter 1.2, there are different basic concepts and definition. In last class, we have done about previous year and assessment year. Today, we will do two more topic. One is assessee and another is person. In our today's class, our first topic is assessee. যাকে আমরা বাংলায় বলছি নির্ধারী। ইন ন্যারো ওয়ে উই ক্যান সে অ্যাসেসি ইজ আ পার্সন হু ইজ লায়াবল টু পে ট্যাক্স। কি বলতে পারি আমরা? অ্যাসেসি বা নির্ধারী হচ্ছে এমন একজন ব্যক্তি যিনি ট্যাক্স দিতে বাধ্য, যিনি কর দিতে বাধ্য। এক পার্সন জো ট্যাক্স দেনে কে লিয়ে মজবুর হ্যায়, জিসে ট্যাক্স দেনা হি পড়েগা, उसे हम लोग कहते हैं एसेसी। बट इन ब्रॉड वे देर इज अ बिग डेफिनेशन ऑफ एसेसी। नॉट ओनली टैक्स, अ पर्सन हु इज लायबल टू पे टैक्स, इंटरेस्ट, पेनाल्टी अंडर द इनकम टैक्स एक्ट 1961, ही इज कॉल्ड एसेसी। सो इन ब्रॉड वे फर्स्ट पॉइंट ऑफ डेफिनेशन ऑफ एसेसी इज assessee is a person who is liable to pay tax, interest and penalty. Now, you know what is tax. Now, what is interest? Suppose a person pays tax lesser amount. Now, when he has to pay the balance tax, he has to pay with interest. So, not only tax he is paying tax and interest. Penalty. Suppose a person has paid less tax and for the after assessing his income, income tax department dekh rahe hai ki unhone less tax payment kiya hai, to isliye usko ek penalty bhi dena padega. So a person who is paying tax, interest and penalty, all are called assessee. Next, number 2 point. Assessee is a person in respect of whom any proceeding has been taken for the assessment of his income or loss. कभी कभी हम लोग देखते हैं किसी person है जिन्होंने जिनको tax नहीं pay करना पड़ता है, क्योंकि उसका जो total income है वो total income tax देने के लायक नहीं है, लेकिन उनको tax के return file करना है. तो जब कोई person for whom any type of assessment procedure has take place, suppose he has no income, in case of business he has loss, he faces loss, but he has to submit his income tax return, so that person is also called assessee. In first point we have said that a person who is liable to pay tax, interest and penalty. In second point, if any person who is not paying tax but any assessment has taken place for that person, he is also called an assessee. Okay. Number 3, if a person in respect of whom any proceeding has been taken for the amount of refund due to him. देखो, सपोज कोई पर्सन उन्होंने नौकरी कर रहे थे, ही इज इन एम्प्लॉयमेंट. नाउ फॉर दिस प्रीवियस ईयर उनका एज हो गया, रिटायर हो गया और उसका अभी कोई इनकम भी नहीं है, तो उन्होंने वो तो टैक्स भी नहीं पे करेंगे और उसके साथ उन्होंने कभी भी कोई रिटर्न भी फाइल नहीं करेंगे इस साल में. बट सपोज इन प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर, अगले वाला कुछ प्रीवियस ईयर में उन्होंने ज़्यादा टैक्स पे कर चुके थे, दिस प्रीवियस ईयर में उसके ये जो ज़्यादा टैक्स उन्होंने पे कर चुके थे उसको रिफंड करने वाले हैं. रिफंड करने वाले हैं कौन? रिफंड करने वाले हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट. इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हैज टेकन सम प्रोसीडिंग्स फॉर रिफंड हिज टैक्स. Now
this person is not paying tax, any assessment is not taken for that person, but there is a proceeding of refund for that person. In that case also he will be called as an assessee. Okay. Number four, a person who is assessable in respect of any income or loss if of any other person or who is deemed to be an assessee. Here a word is mentioned, a phrase that is deemed to be an assessee. He is not an assessee, but उनको हम लोग assessee बोल के पकड़ रहे हैं. So he is an deemed to be assessee. कौन हो सकता है? एक है legal representative of a deceased person, a person representing a non-resident. देखो क्या हो रहा, legal representative of a deceased. Suppose एक person वो income कर रहे थे और at the end of the financial year वो person उसका death हो गया, तो वो जो सारे एक साल में income किए थे, अभी हम लोग नहीं कर सकते हैं कि वो नहीं है तो उसके लिए हम टैक्स नहीं देंगे. टैक्स तो देना पड़ेगा. कौन टैक्स देगा? वो पर्सन तो नहीं है, लेकिन उसके उनके जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, उनका इनकम जो हो रहा है वो इनकम का हकदार कौन है? उनका लीगल रिप्रेजेंटेटिव, सपोज उनके स्पाउस और उसका जो डॉटर्स एंड सन है वो लोग, तो ये लोग भी तब उसी पर्सन के लिए एसएससी कह जाएंगे. सपोज अ पर्सन उनका डेथ हो गया और उनके जो वाइफ थे, वो वाइफ है उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव. वाइफ का कोई पहले कोई असेसमेंट नहीं हुआ था. वाइफ वॉज नॉट एन असेसी बिफोर दैट डेट. नाउ ही बिकेम एन लीगल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ दैट पर्सन. सो उनके जो वाइफ है वो अभी असेसी बन जाएंगे, क्योंकि उनके स्पाउस उनके हस्बैंड के इनकम के लिए अभी कौन लायबल है? लायबल है उनके वाइफ. सो ही शी इज आल्सो कॉल्ड एन एसएससी. पर्सन रिप्रेजेंटिंग अ नॉन रेसिडेंट, पहले भी हम लोग कह चुके हैं नॉन रेसिडेंट किसे कहते हैं. अभी तुम लोगों को मालूम नहीं है, सिर्फ यही जान लो कि नॉन रेसिडेंट जो इंडिया में रहते नहीं हैं. हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में आएंगे तो अब तुम लोगों को नॉन रेसिडेंट कौन है पता चल जाएगा. अभी तुम लोग जस्ट यही जान लो कि नॉन रेसिडेंट जो इंडिया पर रहते नहीं हैं उसे हम लोग नॉन रेसिडेंट कह रहे हैं. सपोज ए पर्सन ही इज़ नॉन रेसिडेंट ऑफ इंडिया, इंडिया पर रहते नहीं हैं, लेकिन उनका एक हाउस प्रॉपर्टी है इंडिया में, तो वो हाउस प्रॉपर्टी उन्होंने खाली नहीं रखा, उसको वो क्या किए, उनको वो रेंट पे दे दिए. रेंट पे दे दिए मतलब उन्होंने उनको एक इनकम हो रहा है. तो ये जो उसका इनकम है कहाँ से हो रहा है? जो इंडिया पे उसका रिप्रेजेंटेटिव है, जो वो रेंट को कलेक्ट कर रहे हैं ऑन बिहाफ ऑफ दैट नॉन रेसिडेंट, ये कलेक्ट कर रहे हैं. और ये क्या करेंगे, इस पैसे को बाहर में वो नॉन रेसिडेंट को भेजेंगे, लेकिन भेजने से पहले वो उसका टैक्स डिडक्ट करके, टैक्स को पे करके, क्योंकि ये इनकम कहाँ पे हो रहा है? इंडिया पे हो रहा है, तो इसके लिए तो उस नॉन रेसिडेंट पर्सन को टैक्स देना पड़ेगा. तो ये पर्सन जब ये टैक्स डिडक्ट करके उनको भेज रहे हैं, सो जो पर्सन उन ऑन बिहाफ ऑफ दैट नॉन रेसिडेंट इज कलेक्टिंग द रेंट, ही इज ऑल्सो कॉल्ड एंड डीम टू बी एन एसएससी. ओके. नंबर सी, पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर डिडक्शन ऑफ टैक्स. अ पर्सन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डिडक्शन ऑफ टैक्स. सपोज बैंक में हम लोग फिक्स डिपॉजिट करते हैं और वहाँ पे हम लोगों को इंटरेस्ट भी मिलते हैं फिक्स डिपॉजिट के ऊपर. तो हम लोग जब सपोज 5 ईयर्स का फिक्स डिपॉजिट है, 5 ईयर्स पर बाद में हम लोग जब वो फिक्स डिपॉजिट को उठाने जा रहे हैं, तब हम लोग देख रहे हैं कि जो इंटरेस्ट हमको मिलना था उससे थोड़ा सा कम मिल रहा है. क्यों मैं कम मिल रहा है? क्योंकि बैंक क्या कर रहे हैं, हमको इंटरेस्ट देने से पहले वो इंटरेस्ट के ऊपर जितना टैक्स होगा वो काट के गवर्नमेंट को दे रहे हैं, बाकी बैलेंस जो बचा रहता है वो हमको दे रहे हैं. सो यहाँ पे बैंक इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डिडक्शन ऑफ टैक्स. ये था वन एग्जांपल. अनदर एग्जांपल, सपोज अ पर्सन
अ सैलरीड पर्सन, वो किसी पे जगह पे काम कर रहे हैं, जब वो सैलरी उनको मिल रहे हैं तब क्या हो रहा है, उनका जो एम्प्लॉयर है वो क्या करेंगे, वो एम्प्लॉयर उस सैलरी के ऊपर इस पर्सन को जितना टैक्स देना था वो टैक्स काट के उसको सैलरी दे रहे हैं। दैट मीन्स एम्प्लॉयर इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर डिडक्शन ऑफ टैक्स। सो हियर एम्प्लॉयर इज कॉल्ड डीम्ड टू बी एन एसएससी एंड ट्रस्टी ऑफ एनी ट्रस्ट और गार्जियन ऑफ एन इन्फेंट। सपोज देर इज़ अ ट्रस्टी फॉर एनी assets and that assets earns income and trustee is liable to pay tax for that income. So trustee is also called and deemed to be an SEC. And suppose there is an infant. Infant is not paying the tax, but if so suppose a small baby or uske liye ek bada sa assets hai and that assets is earning income. तो कौन उसका टैक्स देगा, वो इन्फेंट तो टैक्स नहीं देंगे ना, छोटे बच्चे हैं उस टैक्स नहीं देंगे, उसके लिए टैक्स कौन देगा, उसके लिए टैक्स देगा उनके जो गार्जियन हैं। गार्जियन इज लायबल टू पे टैक्स फॉर अर्निंग ऑफ दैट इन्फेंट। सो दिस गार्जियन इज ऑल्सो कॉल्ड डीम टू बी एन एसएससी। नाउ कम टू पर्सन। अभी जो हम लोग एसएससी बोल रहे थे, एसएससी एसएससी हर टाइम पे हम लोग बोल रहे हैं कि वो पर्सन वो पर्सन। नाउ हु इज दिस पर्सन। इन आवर इनकम टैक्स एक्ट 1961 देयर आर सेवन टाइप्स ऑफ पर्सन। हाउ मेनी टाइप्स ऑफ पर्सन इज देयर, देयर इज सेवन टाइप्स ऑफ पर्सन। अगर तुम लोगों को पर्सन को डेफिनेशन पूछेगा तो ये जो पूरा लिखा है जो सेवन टाइप्स ऑफ पर्सन पूरा तुम लोगों को लिखना पड़ेगा। तो ये सेवन टाइप्स ऑफ पर्सन क्या है, कौन कौन है। नंबर वन इज एन इंडिविजुअल। बांग्ला में हमरा बोलछी एकोक व्यक्ति, कोई भी इंडिविजुअल, वो कोई सपोज मिस्टर राधेश्याम झुंझुनवाला, किसी का नाम बता दिए तो ये एक पर्सन है, इसे हम लोग कहेंगे इंडिविजुअल। मिस्टर रतन टाटा, ही इज ऑल्सो एन इंडिविजुअल। मिस आयशा अहमद, शी इज़ ऑल्सो एन इंडिविजुअल। किसी के नाम हम लोग कहेंगे तो ही इज़ अ पर्सन एंड ही इज़ एन इंडिविजुअल। तो फर्स्ट टाइप ऑफ पर्सन इज़ एन इंडिविजुअल। नंबर टू इज़ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। बांग्ला में बोलछी हिंदू जोथो परिवार। सपोज देर इज़ अ बिजनेस ऑफ ए फैमिली, देर इज़ अ बिजनेस ऑफ ए फैमिली एंड every member of that family is a part of this that business and that is a hindu family and suppose one baby is born in that family and wo baby usi time us business ka ek hissedar ban jate hain to ise kehte hain hum log hindu undivided family ye bhi one type of person hai। नंबर थ्री, एक कंपनी, बांग्लाय बोलछी जोथो मूलधनी प्रतिष्ठान। कैसे हम लोग समझेंगे कंपनी क्या है, अभी तक तुम लोगों को अकाउंट्स में भी कंपनी क्या है तुम लोग जानते नहीं हो। कंपनी हम लोग कहेंगे जब तुम लोग देखोगे कि ऐसे ABL लिमिटेड, लिमिटेड वर्ड इज मेंशनड और अनफॉर्चुनेट प्राइवेट लिमिटेड। इफ लिमिटेड और प्राइवेट इज लिमिटेड इज मेंशन तब तुम लोग समझ जाओगे कि ये एक कंपनी है। कंपनी इज ऑल्सो अ पर्सन। इन केस ऑफ ABL ओनली लिमिटेड इज मेंशन दैट इज अ पब्लिक कंपनी एंड व्हेन प्राइवेट लिमिटेड इज मेंशन दैट इज अ प्राइवेट कंपनी। बोथ आर प्राइवेट सेक्टर, बोथ आर प्राइवेट सेक्टर। ये पब्लिक कंपनी मीन्स दिस इज नॉट ए गवर्नमेंट कंपनी, बोथ आर प्राइवेट सेक्टर। ओके, नंबर फोर, पार्टनरशिप फर्म बा अंशीदारी कार पर। पार्टनरशिप फर्म, पार्टनरशिप फर्म इज अ पर्सन नॉट द पार्टनर्स। पार्टनर्स आर इंडिविजुअल एंड पार्टनरशिप फर्म इज एन इज ए पर्सन एंड मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर ऑफ पार्टनरशिप फर्म इज टू and maximum number of member of partnership firm is 50. okay,
Next is a association of person or body of individuals. Association of person, jake banglay amra bolchi byakti borger songho, and body of individuals, jake amra bolchi byakti borger somiti. In that case, any club, cooperative society, these are called association of person or body of individuals. Acha, naam se dekho, body of individuals. Jab koi individual ko leke koi ऑर्गेनाइजेशन बनते हैं उसे हम लोग कहते हैं बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स. फॉर नॉन प्रॉफिट सीकिंग, यहाँ पे कोई प्रॉफिट नहीं होता है, तब इसे हम लोग कहते हैं कि ये एक बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स है. एंड एसोसिएशन ऑफ पर्सन, यहाँ पे हम लोग कहते हैं देखो यहाँ पे पर्सन है, इंडिविजुअल नॉट मेंशन. दैट मीन्स अगर सपोज एक पार्टनरशिप, सपोज़ ए पार्ट टू पार्टनरशिप मिल के एक एसोसिएशन बनाते हैं, उसे हम लोग कहेंगे एसोसिएशन ऑफ पर्सन. और टू क्लब्स मिल के एक एसोसिएशन बनाते हैं, उसे हम लोग कहते हैं एसोसिएशन ऑफ पर्सन. सो एनी क्लब, कोऑपरेटिव सोसाइटी हम लोग देखेंगे तो उसे हम लोग कहेंगे आइदर एसोसिएशन ऑफ पर्सन AOP और BOI. सम एग्जाम्पल्स आर हियर, जैसे मिलन संघ, संघ that means a club. So this is a association of person. Arambagh Housing Cooperative Society, cooperative society is mentioned here. Cooperative society is mentioned here, so it is a AOP or BOI. United Club, club is mentioned here, so it is also a association, an association of person. Next, another type of person is local authority. বাংলায় আমরা বলছি আঞ্চলিক কর্তৃপক্ষ. এনি সর্ট অফ মিউনিসিপ্যালিটি, কর্পোরেশন, পঞ্চায়েত, জেলা পরিষদ, দিজ অল আর কল্ড লোকাল অথরিটি. সাম এক্সাম্পলস আর দেয়ার, কলকাতা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন, কর্পোরেশন ইজ মেনশনড, দমদম মিউনিসিপ্যালিটি, বেলে দুর্গানগর পঞ্চায়েত সমিতি, বিধান নাগরিক মঞ্চ. When तुम लोग देखोगे कि जब तुम लोग देखोगे कि यहाँ पर म्यूनिसिपैलिटी कॉरपोरेशन, म्यूनिसिपैलिटी, पंचायत, नागरिक मंच ऐसे लिखे हैं, तब इसे हम लोग कहेंगे ये एक लोकल अथॉरिटी है. और लास्ट में एनी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, बांग्लाय हमरा बोलछी कृत्रिम व्यक्ति. दैट मीन्स यहाँ पर कोई इसका कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, हम लोग इसे छू नहीं सकते हैं, तो इसे हम लोग कहते हैं आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन. व्हाट आर द एग्जांपल, सपोज वेस्ट बंगाल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन. तुम लोग जब माध्यमिक पास करके आए हो तो इस बोर्ड से पास करके आए हो, तो वेस्ट बंगाल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन इज अ एनी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन. वेस्ट बंगाल काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन, Now you are in council, class 11-12 is in council, West Bengal Council of Higher Secondary Education. So this is also a artificial judicial person. Any type of university, Calcutta University, Jadavpur University, Bharashat State University, any type of university is called artificial judicial person. Any autonomous body, suppose Presidency College, now it is a an autonomous body. St. Xavier's College, this is an autonomous body. We will say this, these are the any artificial judicial person. Kali Mata of Dakshineshwar Temple, koi bhi idol of any temple is also an artificial judicial person. I have said here some names, as say Kali Mata of Dakshineshwar Temple, Lord Jagannath of Puri, Lord of Tirupati Mandir, koi bhi idol of any temple is also called an artificial judicial person, because they also earn some income. The person who are offering their some persons are offering their some ornaments, cash, so they are also earning income, so they are also liable to pay tax. So these person are called any type of artificial judicial person. Now
These are the examples, but when you have to write what is person, just mention there are 7 type of person. Number 1, an individual. Number 2, Indo undivided family. Number 3, a company. Number 4, a partnership firm. Number 5, association of person or body of individual. Number 6, local authority. And number 7, artificial judicial person. Okay, that's all for today. This chapter has been not ended. Another class will be there for this chapter. Now, we have done only 2 topic today. One is assessee ba nirdhari, another is person ba byakti.